गाइस, हमें सुंदर सुंदर फूलों को सूंघना तो काफ़ी अच्छा लगता है और ये हम सभी जानते हैं कि स्मेल को सूंघने का काम हमारे नाक के द्वारा होती है। जब हम किसी गंध को सूंघते हैं तो हमारी नाक की नर्व्स के माध्यम से गंध की सूचना हमारे ब्रेन तक जाती है, जिससे हमें गंध की जानकारी मिलती है। लेकिन जुकाम होने पर मैसेज पहुंचाने वाला नर्व्स के एंड म्यूकस के कारण वह बंद हो जाता है, जिससे गंध की जानकारी हमारे ब्रेन तक नहीं पहुंच पाती है और इसी के कारण जुकाम हो जाने पर हमारी नाक से गंध का अनुभव होना बंद हो जाता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।